Hello everyone, this is Shanti Sirsat from Information Technology Department. In today's session, we start our next chapter, that is chapter number 4, Pointer and Polymorphism in C++. In this session, I covered the pointer topic, and in next session, we start our next concept, that is polymorphism in C++. So, let's start with the concept of pointer. Concept of pointer. A pointer is a variable which stores the address of another variable. For example, integer variable is used to host the integer variable, but integer pointer holds the address of integer variable. Means pointer is used to address of another variable. If your pointer is of type integer, then it only points to the or only holds the address of integer data type variable. If the pointer is of type float, then this float type pointer only points to the or only stores the memory location or address of float data type variable. Now check here, integer x, check in diagram or image, integer x is equal to 8, that is normal variable which holds the value, and another one variable, that is pointer variable, integer value of operator, which is also called character asterisk, which is used at the time of pointer variable declaration, that is pointer p. And after that, as per the concept of pointer, which pointer holds the address of another variable, so here we use the address operator. Check here, p is equal to address of x, means address of x is assigned to pointer variable p. So the pointer points to that particular memory location. Check here, the pointer p, which is points to the memory cell, memory location, that is x, where the value 8 is already stored. Okay, next, check the concept of pointer declaration. How to declare a pointer variable? As per the normal variable declaration, here also we use the data type. Then for pointer declaration, we use the value of operator, that is character asterisk, and after that pointer variable name, that is integer pointer ptr. In this statement, ptr is a pointer variable, and this, the role of this asterisk character is very important, because with the help of this asterisk symbol, compiler identifies that this is a pointer variable, not normal variable. Then this data type, that is integer pointer ptr, means aisa nahi hai ki pointer ptr ye integer type ka hai. So as per the rule, this data type specifies that, or this data type tells to the compiler that this pointer ptr only points to the or only holds the address of another variable which is also of type integer. Means यहाँ पे जो ptr pointer है वो सिर्फ किसका address hold करके रख सकता है, जो variable जिसका data type सिर्फ integer है. Suppose pointer में हमने data type specify किया है float, तो वो pointer, that particular pointer only holds the address of float type variable, not another type variable. Okay, then another one operator which is used at the time of pointer concept, that is address operator. Pointer holds the address of another variable, so at the time of initialization, declaration ke time hum kya use kar rahe hai, asterisk symbol, but at the time of initialization we use the address operator. Okay, check here, p is equal to address of x, means this is initialization. Normal variable stores the address, so initialize kya kiya hai, x is equal to 8.
So similar to that, at the time of pointer initialization, we use the address operator, that is address of x. Okay. Next, check here the example of pointer variable integer main integer x is equal to integer x is equal to 10, that is normal variable. After that, ptr x is a pointer variable which holds the address of x. Now here we want to display the value of x and address of x using pointer. If you want to display the value of x, then use the value operator, that is asterisk character, and at the time of displaying address of x, we normally displayed with the help of pointer variable, because pointer already kya stored kar raha hai, address stored kar raha hai. Okay. Next concept is pointer arithmetic, means kaun se arithmetic operation hum pointer pe apply kar sakte hai, that is increment, decrement, plus operation, minus operation, but pointer division, pointer multiplication, addition of two pointers, ye possible nahi hai. Addition of number is possible using pointer. Subtraction of number is possible with the help of pointer, but दो पॉइंटर का एडिशन या दो पॉइंटर का मल्टीप्लिकेशन है, दो पॉइंटर का डिवीजन, दिस इज नॉट पॉसिबल. ओके. नेक्स्ट चेक हियर द एग्जांपल ऑफ इंक्रीमेंटिंग अ पॉइंटर. हाउ टू इंक्रीमेंट अ पॉइंटर, दैट इज इंटीजर आई इज इक्वल टू 3 कॉमा पॉइंटर वेरिएबल एक्स, पॉइंटर होल्ड्स द एड्रेस ऑफ आई. नाउ here the original address of I in x जो हम print करें, suppose यहाँ पर address क्या है, 1000 है, and after that x को हम increment कर रहे हैं, x को increment कर रहे, check करो x holds the address not value. तो आप ये मत सोचोगी कि I की value increment होके 4 हो जाएगी. No, original address जो I का है वो हम x में stored करें, जो हम पहले display करें, suppose वो 1000 है, और नाउ हियर वी इंक्रीमेंट x प्लस प्लस, मतलब हम i का जो एड्रेस है x में उसको इंक्रीमेंट कर रहे हैं, तो जो न्यू एड्रेस है x का वो वहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा. चेक हियर, i जो है वो इंटीजर है, तो इंटीजर के लिए 2 बाइट्स मेमोरी रहेगी, तो 1000 एंड 1001 ये दो मेमोरी लोकेशन आपको पहले एड्रेस के लिए रहेंगे. तो इंक्रीमेंट होने के बाद जो न्यू एड्रेस जो है वो हम लोगों को यहाँ पर डिस्प्ले होगा 1002. यहाँ पे हमने एड्रेस का क्या किया, इंक्रीमेंट किया, मतलब यहाँ पे हमने पॉइंटर पे इंक्रीमेंट ऑपरेटर है वो इंक्रीमेंट ऑपरेशन परफॉर्म किया हुआ है. ओके. नेक्स्ट टॉपिक इज पॉइंटर टू ऑब्जेक्ट. पॉइंटर टू ऑब्जेक्ट मींस हियर वी क्रिएट द पॉइंटर ऑफ द सेम क्लास एंड राइट. Here we create the pointer of the object. Normally हम अभी तक क्या किया था कि एक normal pointer create किया था, but यहाँ पर हम क्या करेंगे, class का जो object create करने वाले है, तो वैसे ही हम pointer create करेंगे class का, और उस pointer के through हम उस class के function को call करेंगे. Means first here we create the pointer of that class, and after that we points to the object of the same class with the help of this class pointer. One more thing, here we use the arrow operator. Check here the example, the class ABC having object OBJ, and after that we create the pointer object, pointer of that same class ABC pointer PTR. So आपको तो पता है, if the pointer is integer, अगर integer type का है pointer, तो पॉइंटर सिर्फ किसको पॉइंट करेगा, इंटीजर वेरिएबल को. नाउ हियर पॉइंटर इज ऑफ टाइप एबीसी, क्लास एबीसी का हमने पॉइंटर किया है, तो ऑब्वियसली दैट पॉइंटर ओनली पॉइंट्स टू द सेम क्लास ऑब्जेक्ट. चेक हियर, ओबीजे इज द ऑब्जेक्ट ऑफ एबीसी एंड पॉइंटर इज ऑल्सो ऑफ टाइप एबीसी. ओके. सो पॉइंटर ओनली होल्ड्स द एड्रेस ऑफ सेम क्लास ऑब्जेक्ट, that is PTR is equal to address of OBJ. Okay, check here, ABC is a class and OB is the object of that class, and pointer PTR is initialized with
the address of object of the same class. Now, with the help of this pointer, we access or we invoke the function of that same class. Check this concept with the help of example. Here, class is a book having data members, title, name, then price. Now, here normally we take the input in getData function, and here we display book name, title name, author name, price, input data function. Check the important thing is main function, void main. Book B, jahan pe B is a object of, B is a object of book, and pointer PTR, not PT, here is a typing mistake, pointer PTR is a pointer of the same class. And now here PTR points to the address of B. मतलब PTR भी उसी class के object को क्या कर रहा है, point कर रहा है. So हम क्या कर सकते हैं, उसी class के function को उस pointer के through call कर सकते हैं. तो pointer arrow operator get data function. तो now here we call the get data function and pointer arrow operator put data. तो हम किसको call सकते कर सकते हैं, यहाँ पे put data function को call कर सकते हैं. This is the concept of pointer to object. मतलब pointer holds the address of object, but important thing is pointer must be of same class and object must be of the same class. दोनों same class के ही होने चाहिए, pointer to object. Okay, next concept is this pointer. The next concept is this pointer. As similar to the constructor, मैंने आपको बताया था कि constructor, if there is no any constructor function in your class, then compiler implicitly call the default constructor. Default constructor हमेशा class में program में होता ही है, जो implicitly compiler क्या करता है, call करता है. Similar to that, in every class there is a predefined pointer variable. इट इज़ दिस पॉइंटर, ये क्या है, प्री डिफाइंड पॉइंटर वेरिएबल रहेगा एवरी क्लास में. ओके, एंड दिस पॉइंटर इज यूज टू पॉइंट्स द करंट ऑब्जेक्ट. मीन्स इट इज़ यूज टू पॉइंट्स द डेटा मेंबर एंड मेंबर फंक्शन ऑफ दैट करंट ऑब्जेक्ट. दिस पॉइंटर के थ्रू हम करंट ऑब्जेक्ट के जो भी डेटा मेंबर्स है या मेंबर फंक्शंस है उनको क्या कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं. बट here we also use these pointers and arrow operator. This function जो है member function, जब भी हम member function लिखेंगे, okay, तो वहाँ पर हमारा जो this pointer है वो implicitly automatically क्या होता है, call हो जाता है. Specially जब member function में जो हम parameter pass कर रहे हैं उसका नाम आपके ऑब्जेक्ट के, आपके क्लास नेम के साथ, क्लास के जो डेटा मेंबर है उनके साथ अगर मैच हो रहा है तो वहाँ पे आपका इम्प्लिसिटली क्या होता है, दिस पॉइंटर कॉल होता है. ओके, वी यूज़ दिस पॉइंटर फॉलोड बाय एरो ऑपरेटर. अभी यहाँ पे देखते हैं उसका एग्जांपल. चेक हियर द क्लास स्टूडेंट, क्लास स्टूडेंट हैविंग डेटा मेंबर एन एंड नेम. रोल नंबर के लिए एन लिया है और नेम के लिए नाम, नेम वेरिएबल लिया है. देन देर आर वन नॉर्मल मेंबर फंक्शन दैट इज प्रिंट विच इज़ ओनली डिक्लेयर इनसाइड द क्लास, एंड अनदर वन इज़ अ कंस्ट्रक्टर फंक्शन दैट इज पैरामीटराइज कंस्ट्रक्टर. नाउ चेक हियर, कंस्ट्रक्टर फंक्शन के अंदर हमने दो वेरिएबल डिक्लेयर किए, कंस्ट्रक्टर फंक्शन के हमने अंदर दो वेरिएबल डिक्लेयर किए, दैट इज इंटीजर एन कॉमा कैरेक्टर नेम. अभी आपको एक बात समझ में जाओ कि यहाँ पे कंस्ट्रक्टर फंक्शन के अंदर जो पैरामीटर्स दिए हैं, इंटीजर एन कॉमा कैरेक्टर नेम, ये और आपके क्लास के जो डेटा मेंबर, ये कम्प्लीटली डिफरेंट है. दोनों के नाम सेम है बट ये दोनों डिफरेंट है. बिकॉज चेक करो यहाँ पे, बिकॉज देखो यहाँ पे हमने क्या किया है कि जो क्लास के जो डेटा मेंबर्स रहते हैं, वो क्लास के डेटा मेंबर्स जो है वो अगर पब्लिक है तो ऑब्वियसली उनको थ्रू आउट द प्रोग्राम एक्सेस रहता है, और अगर वो प्राइवेट भी रहेंगे तो एटलीस्ट उस क्लास के, सेम क्लास के मेंबर फंक्शन में तो उसको एक्सेस रहेगा ही रहेगा. सो चेक हियर,
हमने क्या किया है, जो पैरामीटराइज कंस्ट्रक्टर है उसको यहाँ पे इम्प्लीमेंट किया है, क्लास नेम स्कोप रिजोल्यूशन ऑपरेटर, कंस्ट्रक्टर फंक्शन नेम दैट इज स्टूडेंट, स्कोप रिजोल्यूशन ऑपरेटर स्टूडेंट, ओके। देन उस फंक्शन के जो वेरिएबल्स है इंटीजर एन दैट इज पैरामीटराइज, पैरामीटर जो है इंटीजर एन कॉमा कैरेक्टर नेम, वो उस फंक्शन के है तो उसका स्कोप जो है यहाँ पे जो फंक्शन ख़त्म हो रहा है वहीं पे ख़त्म हो जाएगा, वहीं पे ख़त्म हो जाएगा। बट इस क्लास के जो एन और नेम जो हमने क्लास में डिक्लेयर किए हैं उसका स्कोप पूरे क्लास में पूरे प्रोग्राम में रहेगा। नाउ चेक हियर, दिस पॉइंटर पॉइंट्स टू दी करंट ऑब्जेक्ट, करंट ऑब्जेक्ट हमारा जो है वो कौन है, स्टूडेंट है, तो स्टूडेंट के जो हमने ऑब्जेक्ट क्रिएट किया है वॉइड मेन में हम देखेंगे बाद में, यहाँ पे देखो कंस्ट्रक्टर फंक्शन में देखो धिस एरो ऑपरेटर एन, तो ये एन जो है वो क्लास का है, धिस एरो ऑपरेटर एन, ये एन जो है वो क्लास का है, इज इक्वल टू एन जो लिखा है वो एन पैरामीटर के थ्रू आया हुआ है, मतलब फंक्शन का है, पैरामीटराइज कंस्ट्रक्टर का एन है वो। सिमिलर टू दैट स्ट्रिंग कॉपी फंक्शन, जैसे हमने एन जो है वो एन को असाइन किया वैसे हम स्ट्रिंग जो है वो डायरेक्टली असाइन नहीं कर सकते हैं, दैट्स वाई हियर वी यूज द स्ट्रिंग हैंडलिंग फंक्शन दैट इज स्ट्रिंग कॉपी फंक्शन, ओके। इन स्ट्रिंग कॉपी फंक्शन में हमने क्या किया है, देखो धिस एरो ऑपरेटर नेम, तो ये नेम जो है वो स्टूडेंट ऑब्जेक्ट का है, वो फंक्शन का नहीं है, धिस एरो ऑपरेटर नेम जो है वो स्टूडेंट क्लास का है, स्टूडेंट ऑब्जेक्ट का है, कॉमा नेम जो नेम लिखा है वो पैरामीटर है, किसका, स्टूडेंट फंक्शन का, स्टूडेंट कंस्ट्रक्टर फंक्शन का पैरामीटर है। सो स्पेशली हम धिस पॉइंटर कहाँ पे यूज़ करेंगे, ऑब्जेक्ट जो क्लास के वेरिएबल है और फंक्शन के वेरिएबल है उनको डिफ्रेंशिएट करने के लिए एक्चुअली वो इम्प्लिसिटली यूज होता है, स्पेशली जब हमारे क्लास के डेटा मेम्बर्स का नाम और फंक्शन का, फंक्शन के जो वेरिएबल्स है उनका नेम अगर सेम रहेगा तो इम्प्लिसिटली कंपाइलर क्या करता है, धिस पॉइंटर को कॉल करता है, जो हमने यहाँ पे अभी एक्सप्लिसिटली किया हुआ है, ओके। चेक हियर, वॉइड स्टूडेंट प्रिंट, यहाँ पे प्रिंट फंक्शन जो है वो हमने कॉल डिफाइन किया हुआ है, जहाँ पे हमने रोल नंबर जो एन में है वो डिस्प्ले कर रहे हैं और नेम में नेम जो है वो डिस्प्ले करें। नाउ हियर चेक दैट, जो प्रिंट में हमने एन एन नेम जो एक्सेस किया है वो एन एन नेम कौन सा रहेगा, उस क्लास का रहेगा, मतलब जो हमने क्लास में यहाँ पे एन एन नेम जो डिक्लेयर किया है वो है, वो आपके कंस्ट्रक्टर में जो पैरामीटर लिया है एन एन नेम वो नहीं है, ओके। नाउ चेक इन मेन फंक्शन, जहाँ पे हमने ऑब्जेक्ट क्रिएट किया है और पैरामीटराइज कंस्ट्रक्टर यहाँ पे ऑटोमेटिकली कॉल होगा बिकॉज यहाँ पे ऑब्जेक्ट को हमने पैरामीटर पास किए, एंड आफ्टर दैट क्या होगा, हमारा प्रिंट फंक्शन जो है ऑब्जेक्ट के थ्रू कॉल होगा बिकॉज द प्रिंट इज़ अ नॉर्मल मेंबर फंक्शन, तो हम लोगों को ऑब्वियसली ऑब्जेक्ट के थ्रू उसको कॉल करना पड़ा, ओके। नेक्स्ट, ओके गाइज, पॉइंटर टू डिराइव्ड क्लास, ये कंसेप्ट जो है, दिस कंसेप्ट वी विल डिस्कस्ड इन नेक्स्ट सेशन, ओके। इफ़ यू हैव एनी डाउट रिगार्डिंग विच पॉइंट्स वी डिस्कस इन दिस सेशन, आई विल सॉल्व एवरी डाउट इन योर लाइव सेशन, ओके, थैंक यू। सॉरी गाइज, दिस इज वन पॉइंट रिगार्डिंग पॉइंटर, सो आई जस्ट वॉन्ट टू कम्प्लीट दिस पॉइंटर टू डिराइव्ड क्लास कंसेप्ट ऑल्सो हियर, सो लेट्स स्टार्ट विथ दिस सिंगल वन कंसेप्ट रिगार्डिंग पॉइंटर दैट इज पॉइंटर टू डिराइव्ड क्लास। नाउ हियर इज अ डिराइव्ड क्लास कंसेप्ट, और जहाँ पे डिराइव्ड क्लास है मीन्स दिस इज रिलेटेड टू इनहेरिटेंस। सो what is mean by pointer to derived class means here we create the pointer of the base class and the base class pointer points to the derived class, okay. Now check here, the class base having data name member n1 and n1 ki jo value hai humne yaha pe show ki hai, after that here we create a derived class or child class which name is derive colon public base, inheritance kiya hai, single inheritance,
then the data member of that derived class is n2. Okay, now with the help of show function of that class, which class? Derived class. Okay, n1 and n2 को हमने क्या किया, show किया. देखो base class का name and derived class के function का name same ही है. Base class name and derived class name क्या है, हमने यहाँ पे same लिया है, that is function overriding किया है. Okay, n1 and n2 के जो value है वो हम show कर रहे हैं. Now check the important in void main, जहाँ पे हम pointer to derived class का concept जो है वो implement किया है. Here we create the object of base class and also here we create the pointer of the base class. Now with the help, now check in check here स्टेटमेंट हमने क्या डिस्प्ले किया है, पॉइंटर ऑफ द बेस क्लास पॉइंट्स टू इस, मतलब हम पहले क्या करेंगे, विद द हेल्प ऑफ बेस क्लास पॉइंटर वी पॉइंट्स टू द बेस क्लास इट्सेल्फ. चेक हियर, बी पी टी आर इज इक्वल टू एड्रेस ऑफ बी, मतलब बेस का पॉइंटर बेस क्लास के ऑब्जेक्ट का ही एड्रेस स्टोर कर रहा है. मीन्स हियर बेस क्लास पॉइंटर पॉइंट्स टू द ऑब्जेक्ट ऑफ द सेम क्लास. Base class pointer points to the address of same class object. उसी class का pointer है, उसी class के object को क्या कर रहा है, point कर रहा है. और if your base class pointer points to the base class object, so now here we access or we invoke the base class data member or base class function with the help of this pointer. Check here, base पॉइंटर एरो ऑपरेटर n1, मीन्स यहाँ पे हम क्या करें, बेस क्लास के पॉइंटर के थ्रू n1, मतलब उसी बेस क्लास का n1 जो डेटा मेंबर है उसको एक्सेस कर रहे, एक्सेस द बेस क्लास वाया बेस पॉइंटर. नाउ हियर वी एक्सेस द शो फंक्शन ऑफ द बेस क्लास. चेक हियर, बेस क्लास में हमने किसका एड्रेस स्टोर किया है, एड्रेस ऑफ बी, मतलब बेस क्लास का ही एड्रेस स्टोर किया है. सो हियर कौन सा शो फंक्शन कॉल होगा, बेस क्लास का शो फंक्शन पॉइंटर के थ्रू कॉल हो जाएगा. आफ्टर दैट हियर वी क्रिएटेड द ऑब्जेक्ट ऑफ डी, दैट इज डिराइव्ड क्लास ऑब्जेक्ट. एंड नाउ आवर बेस क्लास पॉइंटर पॉइंट्स टू द डिराइव्ड क्लास ऑब्जेक्ट. मीन्स बेस क्लास पॉइंटर होल्ड्स द एड्रेस ऑफ डिराइव्ड क्लास ऑब्जेक्ट. अभी हमारा बेस क्लास का पॉइंटर किसको पॉइंट कर रहा है, डिराइव्ड क्लास के ऑब्जेक्ट को पॉइंट कर रहा है. सो अभी क्या होगा, बेस क्लास का पॉइंटर अगर डिराइव्ड क्लास के ऑब्जेक्ट को पॉइंट कर रहा है, तो विद द हेल्प ऑफ धिस बेस पॉइंटर वी कॉल डिराइव्ड क्लास डेटा मेम्बर्स एंड डिराइव्ड क्लास फंक्शन. ओके, सो हियर बी पी टी आर एरो ऑपरेटर, सॉरी हियर इज़ अ वन मिस्टेक, n1 नहीं आएगा यहाँ पे, हम n1 भी लेंगे और n2 भी लेंगे, n1 एंड n2 दोनों लेंगे. बेस पॉइंटर एरो ऑपरेटर n1 इज इक्वल टू 66 एंड आफ्टर दैट हम यहाँ पे करेंगे बेस पॉइंटर एरो ऑपरेटर n2 और कोई भी वैल्यू जो हम लोगों को देना है वो हम पास कर सकते हैं. ओके, आफ्टर दैट बेस पॉइंटर एरो ऑपरेटर शो फंक्शन. अभी आप सोचोगे कि बेस पॉइंटर है शो फंक्शन को कॉल कर रहा है, तो वो शो फंक्शन हमारा बेस का कॉल होगा, नहीं नहीं, बिकॉज अभी हमारा बेस पॉइंटर क्या कर रहा है, डिराइव्ड क्लास के एड्रेस को क्या कर रहा है, होल्ड कर रहा है. पहले वो बेस क्लास के एड्रेस को होल्ड कर रहा था, पहले बेस क्लास के एड्रेस को वो होल्ड कर रहा था, बट अभी वो ओवरराइड हो गया. अभी हमने क्या किया है, अभी हमने यहाँ पे क्या किया है, बेस क्लास के पॉइंटर में डिराइव्ड क्लास का एड्रेस होल्ड करके रखा है, तो ऑब्वियसली बेस पॉइंटर जो है वो जो शो फंक्शन कॉल कर रहा है वो डिराइव्ड क्लास का ही शो फंक्शन क्या हो जाएगा, कॉल हो जाएगा. दिस इज़ द कॉन्सेप्ट ऑफ पॉइंटर टू डिराइव्ड क्लास, मीन्स बेस क्लास पॉइंटर पॉइंट्स टू द डिराइव्ड क्लास ऑब्जेक्ट. ओके, इफ यू हैव एनी डाउट रिगार्डिंग दिस प्रोग्राम, I will solve your doubt, every doubt in your live session. Okay, thank you. In next session, we start the next topic, that is polymorphism. Thank you, guys.